दोस्तों, आपने कभी न कभी किसी रेल एम्प्लॉय को टेम्परेचर गन से चक्के पर लगे इस एक्सेल बॉक्स का टेम्परेचर नापते हुए देखा होगा। इसका टेम्परेचर 70 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर नहीं होना चाहिए। यदि होता है तो ऐसी घटनाएं हो सकती हैं जिसको हॉट एक्सेल कहते हैं, जो आग लगने की बड़ी वजह बन सकती है। इस काम को आसान बनाने के लिए इंडियन रेलवे द्वारा एक्सेल बॉक्स पर टेम्परेचर स्ट्रिप लगाए जा रहे हैं। इस स्ट्रिप की रेंज 71 से लेकर 110 डिग्री सेंटीग्रेड तक है। रनिंग के दौरान एक्सेल बॉक्स का टेम्परेचर 70 से जितना ऊपर जाएगा उतनी रेंज में इसका कलर सिल्वर से ब्लैक हो जाएगा, जिसे शेड या स्टेशन पर आने पर देखते ही पता चल जाएगा कि इस एक्सेल बॉक्स का टेम्परेचर 70 से ऊपर गया है, जिसे ओवरहॉलिंग करने की जरूरत है। दोस्तों, ये काफी एफिशिएंट और फास्ट मेथड है जो कि सेफ्टी को इंश्योर करता है।